तो हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कि एंटॉर्क का जो एक अजीब सा साउंड आते हैं, जो क्या क्या प्रॉब्लम होते हैं या फिर साउंड कैसा है या फिर रिपेयर कैसे करते हैं, उसमें मैंने वीडियो अपलोड की थी। तो उसमें बहुत लोगों ने पूछा था कि इसका सर्विस कॉस्ट कितना है, क्या क्या पार्ट्स चेंज करना पड़ते हैं या फिर कोई मतलब दिक्कत है या फिर पार्ट्स वगैरह में कितना पैसे लगते हैं। तो उस बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जिस एंटॉर्क में दिखाया था अभी तो वो मेरे पास नहीं है, लेकिन मेरा ही एग्जांपल ले लो। ये है मेरा एंटॉर्क BS6। तो अगर इसमें साउंड का प्रॉब्लम आया, वो सेम साउंड खर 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 ऐसा साउंड आते हैं, तो उसका रीज़न होता है सिर्फ एक आपका बोल्ट लूज होते हैं, जिसके वजह से ये जो साउंड है वो आते हैं। और बोल्ट रहते हैं आपका मैग्नेट साइड की तरफ, जहाँ पर हमारा मैग्नेट लगा हुआ होता है उस साइड में रहते हैं बोल्ट। तो वो लूज होने की वजह से साउंड जो है वो आते हैं इंजन से। तो उसमें आप लोगों का कोई भी पार्ट्स नहीं सही है, मान लो कोई भी पार्ट्स नहीं चाहिए आप लोगों को, सिर्फ आप लोगों को इंजन ऑयल चाहिए। और अगर आप लोगों का इंजन ऑयल का कंडीशन अच्छा है तो आपको इंजन ऑयल भी नहीं लगेगा। ओनली ऑन लेबर चार्ज इसमें लगता है, मतलब मैकेनिक चार्ज लगते हैं इसमें। और आपका कोई भी पार्ट्स वगैरह चेंज करना नहीं लगेगा इसमें। और इसमें कोई भी पार्ट्स ख़राब नहीं होते हैं, सिर्फ एक बोल्ट रहते हैं नॉर्मली बोल्ट हमारा जैसा ये है। मान लो ये बोल्ट है, ये लूज हो गया तभी साउंड जो है वो आते हैं। तो ये बोल्ट सिर्फ टाइट करना पड़ता है और टाइट करने से आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाते हैं। तो यही सिंपल सा मेथड है, इसमें ना कोई पार्ट्स लगते हैं, सिर्फ इंजन ऑयल लगता है। इंजन ऑयल एक बार ड्रेन करने से बहुत सारा गंदे आ जाते हैं, तो इसलिए इंजन ऑयल आप लोग सेंस करने से आपका इंजन का लाइफ अच्छा होगा। तो आप लोग भी सेंस कर दीजिएगा इंजन ऑयल को। तो होप करता हूं आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बहुत लोगों ने पूछा था इसलिए मैंने वीडियो अपलोड कर दी और आप लोगों का भी बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।